जी हाँ, मैं डॉक्टर शरफ़ुद्दीन बात कर रहा हूँ। आज मैं बात करना चाहता हूँ व्हूपिंग कफ़ के बारे में, जिसको पर्टोसिस भी कहते हैं। ये एक हाईली कॉन्टेजियस रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शियस डिसीज़ है, जो ज़्यादातर बच्चों में होती है और ज़्यादातर बच्चों के लिए डेंजर भी होती है। और ये हर साल इंडिया में 1 मिलियन लोगों को अफेक्टेड करती है और इसका इंक्यूबेशन पीरियड 7 to 10 डेज़ होता है। इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म बार्डोटेला पर्टोसिस है। अब हम देखेंगे हाउ इट्स स्प्रेड, ये कैसा फैलता है। बाय एयर बर्न रिस्पायरेटरी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन लाइक कफिंग और स्नेजिंग, खांसी और छींकने के ज़रिए। बाय सलाइवा, किशिंग और शेयर ड्रिंक, किसी का जूठा ड्रिंक शेयर करने से या फिर किसी को बोसा देने या लेने से। दूसरा जो है स्किन टू स्किन कांटेक्ट, किसी से हाथ मिलाने या गले मिलने से फैलता है। और कंटामिनेटेड सरफेस को टच करने से, जो सरफेस इन्फेक्टेड है बार्डोला पर्टोसिस से, अगर उसको टच करेंगे तो वो स्प्रेड होगा आपके ज़रिए या आपको आएगा कंटामिनेटेड सरफेस के ज़रिए। ये रहा इसका फैलने का जो है ज़रिया। अब हम देखेंगे इसके सिम्टम क्या है। तो इसके सिम्टम कुछ इस तरह से है। हूप साउंड रहेगा खांसी में, बैकग्राउंड से आएगा उसके। और दूसरा नेज़ल कंजेशन रहेगा। तीसरा रनिंग नोज़ रहेगा। चौथा स्नीजिंग रहेगा। अब हम देखेंगे इसका कॉम्प्लिकेशन। इसका कॉम्प्लिकेशन कुछ इस तरह से है। बैक्टीरियल निमोनिया हो जाएगा, सीज़र आएंगे पेशेंट को, और एंसेफेलाइटिस, इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रेन हो सकता है। अब हम देखेंगे इसमें इन्वेस्टिगेशन क्या कराते हैं। तो इसमें इन्वेस्टिगेशन कुछ इस तरह से कराएंगे। पीसीआर बार्डोला पर्टोसिस टेस्ट कंफर्म करने के लिए, एक्सरे ऑफ चेस्ट निमोनिया रूल आउट करने के लिए, सीटी स्कैन ऑफ ब्रेन एंसेफेलाइटिस रूल आउट करने के लिए, सीबीपी ब्लड वैल्यू मालूम करने के लिए। अब हम देखेंगे इसका मैनेजमेंट एंड ट्रीटमेंट। तो इसका मैनेजमेंट और ट्रीटमेंट कुछ इस तरह से है। ट्रीट द काज, ट्रीट द सिम्टम, ट्रीट द कॉम्प्लिकेशन एंड करेक्शन ऑफ एवरी फ्लूइड। ट्रीट द काज में हम देखेंगे कि इसका वैक्सीन भी अवेलेबल है, जिसको कहते हैं DTaP वैक्सीन। मतलब इसका जो है फुल फॉर्म, D से डिप्थीरिया, T से टेटनस और P से पर्टोसिस। पर्टोसिस व्हूपिंग कफ का दूसरा नाम है। तो ये एक वैक्सीन 3 डिसीज़ में काम आता है। ये रहा इसका ट्रीटमेंट। हम हमारा वीडियो शॉर्ट करते हैं और आपसे इजाज़त चाहते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और हम आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे फेसबुक पेज को जो है फॉलो करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।